फ्रिज ने एक दिन फैसला किया कि उसे भी छुट्टी चाहिए। उसने अचानक ठंडा करना बंद कर दिया। दूध बोला, अरे मैं खट्टा हो जाऊंगा। आइसक्रीम पिघल कर रोने लगी। सब्जियां परेशान हो गईं। मालिक आया और बोला, फ्रिज खराब हो गया। तभी फ्रिज ने दरवाजा चरमराया और बोला, मैं भी इंसान हूं, 24 घंटे काम करता हूं। सब हंस पड़े। प्लग निकाला गया, फ्रिज को आराम मिला और अगले दिन वह और ज्यादा ठंडा होकर लौटा।